38 नंबर कहता है फिर से कि 6 किलोमीटर उसका नाव का चाल है और 2 किलोमीटर उसका धारा का चाल है। ठीक है, दोनों बार लिख देते हैं। लेकिन आपके पास डाटा है, क्या ये t और t प्लस का मैटर है या t और t माइनस का मैटर है? कभी कभी t और t बराबर भी होता है। टाइमिंग कह रहा है कि तुलना में, किसी के तुलना में 3 घंटे अधिक समय लगता है, तो कहीं ना कहीं कंपेयर कर रहा है डिफरेंस को। तो 3 घंटा क्या है, तो कहीं अंतर दिखा रहा है। अंतर के कंडीशन में पहले माइनस और बाद में प्लस, और ये दोनों का अंतर है, डिस्टेंस होगा हमारे पास। फिर से हम एक बार बोल देते हैं कि t और t में क्या लिखते हैं, तो d बटा एस प्लस सी एच, डी बटा एस माइनस सी एच, और दोनों का टाइमिंग जोड़ेंगे तो टोटल टाइम होगा। अगर ये बात कर रहा है t माइनस टी का, तो वही d बटा एस माइनस सी एच माइनस डी बटा एस प्लस सी एच, बस इतना ही सा डाटा होता है। अब हमारे पास मौजूद है टाइमिंग और टाइमिंग का अंतर। अब आपसे पूछ रहा है कि यदि उसकी दूरी, तदनुसार वह दूरी कितनी होगी। कोई बात नहीं, आप यहां पे लिख सकते हो d बटा 4 माइनस डी बटा 8, और जो किसके बराबर है, 3 घंटे के बराबर। इसका एलसीएम होगा 8। यहां से आप करोगे तो 2d माइनस डी, और यहां पे है 3 गुना 8 बराबर आपका ये आ जाएगा d। इसका मतलब डिस्टेंस का वैल्यू आ गया 24 किलोमीटर। आपसे ही पूछ रहा है कि वो तय करने वाली दूरी कितनी होगी, और वो होगी 20